अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम डॉक्टर रईस अहमद है और आज हम बात करेंगे बहुत ज़्यादा छींक आती हो उसके बारे में बात करेंगे। बहुत ज़्यादा छींक रहती हो। और इससे पहले हम बात करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें, हमारे वीडियो को शेयर करें। तो हम बात करें बहुत ज़्यादा छींक आती हो, खुसूसन रात में और सुबह उठते साथ छींक का बहुत ज़्यादा आना, छींक आते जा रही हो, कंटिन्यू छींक आ रही है। तो छींक बहुत ज़्यादा आने की सूरत में हम होम्योपैथिक दवाई का इस्तेमाल करेंगे। उसका नाम है काली बीज। काली बीज दवाई का इस्तेमाल करेंगे। काली बीज ये आपको 30 पावर में लेना है। 30 पावर में लेने के बाद आपने इसको तीनों टाइम ज़बान पे डायरेक्ट लेना है। 2 कतरे सुबह, 2 कतरे दोपहर में, 2 कतरे शाम में, ठीक है। 3 टाइम इसका इस्तेमाल करना है और 2-2 कतरे 30 पावर में लेने के बाद 10 दिन तक इसका इस्तेमाल करें। 10 दिन के बाद अगर आपको बेहतरी फील होती है तो इसको कंटिन्यू करें। इंशाल्लाह आपका जो है छींक आने का मसला बिल्कुल क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल ठीक हो जाएगा, बिल्कुल आप बेहतर फील करेंगे। 10 दिन में अगर आपको रिज़ल्ट नहीं आता है, 10 दिन तक आप इस्तेमाल करते हैं, तो इसके बारे में आप फिर डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर होगा, आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। रब्ता करके आप मुझे बताएं कि आपके साथ और क्या मसला है, इसके साथ-साथ छींक आने के साथ-साथ क्या और भी कोई प्रॉब्लम है, उसको शेयर करें, मुझसे डिस्कस करें। मेरा नंबर व्हाट्सएप पे भी है, आप व्हाट्सएप कर सकते हैं मुझे। आपको बहुत आसानी से बेहतरीन रहनुमाई करने की कोशिश की जाएगी। आप रब्ता करें, इंशाल्लाह आपका मसला सॉल्व कर दिया जाएगा। मुझे दुआ में याद रखें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम।